अस्सलाम वालेकुम जी। आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग केस सुना रहा हूँ। क्या छींकें करने से ऐसी दिमाग की बीमारी हो सकती है जो बहुत जानलेवा होती है? जी। मेरे पास बहुत ज़्यादा पेशेंट्स आते हैं जिन्हें एलर्जिक राइनाइटिस, साइनोसाइटिस होता है। एक एलर्जी होती है जिसमें आपको बहुत ही मौसम स्पेशल चेंज होता है, टेम्परेचर, पोलन और इससे ना बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं और नाक लाल हो जाता है, आँखें लाल हो जाती हैं। इस कंडीशन को एलर्जिक राइनाइटिस कहते हैं। एक किस्म की नाक की एलर्जी होती है ये। अच्छा, इसमें कुछ पेशेंट्स की इतनी ज़्यादा ये एलर्जी होती है कि वो इतना वायलेंटली स्नीज़ करते हैं, छींके मारते हैं कि वो लगता है कि ये तो बस गए पेशेंट। तो एक ऐसी-सी फीमेल पेशेंट मेरे पास आई और उसकी हिस्ट्री ये थी कि मुझे ये छींकों का मसला था और अभी कुछ दिनों से मेरे ना नाक में से पानी नहीं रुक रहा। अच्छा, वेल एंड गुड, आप एलर्जिक राइनाइटिस में नाक से सेक्रीशंस तो आती हैं, लेकिन एक हिस्ट्री के पॉइंट ने उसकी सारा डायग्नोसिस ही चेंज कर दिया। अच्छा, उससे पहले उसने काफ़ी नाक वाले डॉक्टर को और पल्मोनोलॉजिस्ट को भी दिखाया था, लेकिन उन्होंने वो नेज़ल स्प्रे वगैरह दिए, उसका नाक की जो सेक्रीशंस हैं वो बंद नहीं हुई। उसकी हिस्ट्री ये थी, मैंने उससे सिर्फ ये पूछा कि ये जब आपको नाक में से पानी कंटिन्यूअस आ रहा है, ये बैठने और खड़े होने पे और लेटने में कोई असर करता है? उसने कहा, जी लेटने से मैं बेहतर फ़ील करती हूँ, खड़े होने पे ज़्यादा हो जाता है, आगे झुकूँ ज़्यादा हो जाता है, सर में दर्द महसूस होता है, गर्दन में दर्द महसूस होता है, कानों में अजीब-सी मुझे फ़ीलिंग आती है। अच्छा, एक और उसके लिए मैंने पूछा, मैं कहा कभी ये आपके नाक से आपने कभी टेस्ट करके देखा है इसका जायका कैसा होता है? तो उसने कहा, जी मुझे थोड़ा-थोड़ा मीठा लगता है। तो हमेशा याद रखना, जब भी नेज़ल राइनाइटिस की सेक्रीशंस होती हैं ना, वो सलाइन होती हैं, वो साल्टी होती हैं, नमकीन होती हैं। और जब भी आपको कोई मीठी चीज़ लगे तो एक बीमारी होती है जिसे कहते हैं सीएसएफ राइनोरिया। सीएसएफ राइनोरिया क्या होता है कि आपके दिमाग की नीचे वाली झिल्ली रप्चर होती है, किसी भी वजह से, एक्सीडेंट की वजह से हो सकती है, कोई ऑपरेशन कराया उसकी वजह से हो सकती है, या बहुत ज़ोर से जिस तरह ये पेशेंट खाँसी करते हैं, तो उसकी वजह से अगर आपकी क्रिबरी-फॉर्म प्लेट जो बेस ऑफ द स्कल में एक बोन होती है जो नाक और उसको सेपरेट करती है, अलग करती है, वो उसमें फ्रैक्चर होने का चांस होता है और उससे रप्चर होके सीएसएफ राइनोरिया होना शुरू हो जाता है। इस कंडीशन को कहते हैं सीएसएफ राइनोरिया। आपका दिमाग में जो सीएसएफ होता है ना, जो आपकी मेम्ब्रेन्स के और ब्रेन के आस-पास हिफाज़त के लिए होता है, वो यहाँ से लीक होके नाक से बाहर आना शुरू हो जाता है। और ये बहुत ही क्लियर फ्लूइड होता है और ये टेस्ट करने पे थोड़ा-सा मीठा होता है। सिर्फ़ आप टेस्ट करेंगे तो आपको आइडिया हो जाता है कि सीएसएफ राइनोरिया तो नहीं है। अच्छा, इस हिस्ट्री के ऊपर उसको जब देखा कि ये सीएसएफ राइनोरिया लग रहा है, एलर्जिक राइनाइटिस के साथ इसको हुआ है, मैंने उसको रेफ़र किया न्यूरोसर्जन के पास। न्यूरोसर्जन ने उसको देखा और उसने अपने कुछ टेस्ट कराए, उसमें सीटी, एमआरआई और सिस्टर्नोग्राफी वगैरह इस तरह के टेस्ट होते हैं जो एक न्यूरोसर्जन एडवाइस करके देखता है। उसने देखा, उसको कन्फर्म हुआ कि जी कि वहाँ पे छोटा-सा फ्रैक्चर है, वहाँ से सीएस फ्राइनोरिया। उसने एंडोनेज़ल एक प्रोसीजर किया और वो माशाल्लाह बिल्कुल उसका ये सिम्पटम भी खत्म हो गई और ये सीएसएफ राइनोरिया भी खत्म हो गया। अगर ये इसी तरह चलता रहता और मिसमैनेज होता, इसी से मेनिंजाइटिस, एक दिमाग की बहुत शदीद इन्फेक्शन है, वो हो सकती है, नीमोकेफलस हो सकता है, हाइड्रोकेफलस, कई बीमारियाँ होती हैं जो इसके थ्रू दिमाग में फैल के आपको इन्फेक्शन कर सकती हैं और दूसरी बीमारियाँ दिमाग की कर सकती हैं, जो खुदा न खास्ता जानलेवा हो सकती हैं। तो इस तरह भी आपके पास पेशेंट प्रेज़ेंट करते हैं। थैंक यू।